अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज हम बना रहे हैं चना मसाला। किस तरह हम बनाएंगे ये देख लेते हैं। चना मसाला बनाने के लिए हमने चने को बॉईल होने रखा है। इसमें हमने 2 गिलास पानी और 1 चम्मच नमक डाला है। इसको बंद कर देते हैं और 5 सीटी आने तक के इसको बॉईल कर लेते हैं। ये हमारे चने हो चुके हैं, 5 सीटी इनमें आ चुकी है। बंद कर देते हैं गैस जब तक कि, और इसको ठंडा होने देते हैं। और जब तक ये ठंडा हो रहा है हम हमारा मसाला रेडी कर लेते हैं। ये हमने मसाले लिए हैं। यहाँ पे हम 4 चम्मच तेल का यूज़ करेंगे। 1 चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच नमक, 3 चम्मच धनिया पाउडर, 2 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच ज़ीरा। यही चम्मच से हमने सारे मसाले लिए हैं। 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़े से कड़ी पत्ते और एक मीडियम साइज़ का कांदा जिसको हमने बारीक काट लिया है। गैस चालू कर देते हैं। इसमें हम 4 चम्मच तेल डालेंगे। तेल को गरम होने देंगे। तेल गरम हो गया है, इसमें हम ज़ीरा डाल देते हैं। ज़ीरा हो चुका है, इसमें हम कड़ी पत्ते डाल देते हैं। इसमें हम प्याज डाल देते हैं। या प्याज को हम ज़्यादा नहीं भुनेंगे, थोड़ा ही भुनेंगे, पूरा रेड नहीं करेंगे। इसी तरह इसको इतना ही पकाना है। इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं और इसको 2 मिनट के लिए हम भून लेते हैं ताकि अदरक लहसुन पेस्ट की स्मेल चली जाए। और ये जो मसाले हमने लिए थे वो सब डाल देते हैं इसके अंदर। इसको हम स्लो में ही भूनने देंगे क्योंकि ये मसाले बहुत जल्दी जल जाते हैं, इसलिए इसको हम स्लो में ही पकाएंगे। इसको भूनने देंगे अच्छी तरह से 2 मिनट के लिए। ये हमारे मसाले भून चुके हैं। इसमें हम जो बॉयल चने लिए थे वो डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। ये हमारे चने मिक्स हो चुके हैं अच्छी तरह से। इसको हम 2 मिनट के लिए यूँ ही पकने देंगे। ये चना रेडी है, इसको हम सर्व कर लेते हैं। आपको हमारी कैसी रेसिपी लगी प्लीज़ इसको कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिए।